अभी आप उदयपुर से जस्ट आए हो, क्या एक्सपीरियंस था आपका? हर जगह चले जाओ लेकिन ये हिडन जेम आप मिस ही नहीं कर सकते। आई थिंक उदयपुर में लोग मोस्टली जाते हैं लेक्स, पैलेसेस, फोटो खिंचवा के आ जाते हैं। हम लोगों ने कहा कुछ हटके करते हैं। उदयपुर से 45 मिनट दूर एक जगह है, उसका नाम है पीपलिया। ऐसी जगह इमेजिन करो जहाँ पे ग्रीन कलर की हिल्स है एंड हर 2 मिनट में मिस्ट एंड फॉग आ जाता है। क्रेजी वेदर है, मतलब ना के बराबर वहाँ पे लोग हैं एंड वहाँ रहते हैं भील। भील इंडिया की लार्जेस्ट ट्राइबल कम्युनिटी है एंड इट इज स्टनिंग। उदयपुर से बस 45 मिनट से 1.5 घंटे दूर आप जाओ, बीच में वाटरफॉल्स आएंगे, झरने आएंगे।